अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अरमास्टोर.com। ले जी, अरमास्टोर आपके लिए मसाला ग्राइंडर लेके आ गया। मिनी मसाला ग्राइंडर के हमें किचन में हर टाइम जरूरत पड़ती है, तो लेकिन आपने एक चीज का खास ख्याल रखना है कि इसमें ड्राई चीजें ग्राइंड करनी है। इसमें लिक्विड नहीं, आपने चटनी शटनियां नहीं बनानी, इसमें आप ड्राई चीजें ग्राइंड कर सकते हैं। तो सबसे हार्ड मटेरियल मेरे पास पड़ा था, मैं आपको छोटा सा डेमो देता हूँ, ये चेक कीजिएगा जरा। मैंने इसके अंदर चीनी डाल दी है और ये ले, इसका हम डेमो करने लगे हैं। इसका चलाने का तरीका और सारा कुछ आपको बताएंगे कि इसके डेमो करते कैसे हैं। ले जी, आप चेक कीजिएगा जरा। आपने इसको पल्स की फॉर्म में यूज करना है। पल्स की फॉर्म में यूज करते हुए एक तो यह मशीन खराब नहीं होगी, ग्राइंडिंग का रिजल्ट आपको अच्छा मिलेगा, मोटर आपकी लाइफ टाइम चलेगी। ठीक है, तो आपका जो भी मटेरियल ये तकरीबन 15 सेकंड में ग्राइंड कर देगा। इस फॉर्म में आपने इसको यूज करना है, तो इंशाल्लाह दोबारा आपको इस तरह की चीज की जरूरत नहीं पड़ेगी। ले जी, मसाला आपका, हमने चीनी डाली थी, चीनी आपकी बिल्कुल ग्राइंड हो चुकी है। ये ले जी, ये चेक करें। ले जी, आप चेक करें कि कितनी जल्दी चंद सेकंड के अंदर इसने अपना काम करके दिखा दिया है। तो इस तरह की चीजें आपको मिलती हैं अरमा स्टोर से। ऑर्डर करने के लिए आपने क्या करना है, नंबर डायल करना है 030987199090 और वेबसाइट है www.armastore.com। आप हमें वेबसाइट से भी ऑर्डर कर सकते हैं, हमें फेसबुक से भी ऑर्डर कर सकते हैं, हमें इंस्टाग्राम से भी कर सकते हैं, हमें व्हाट्सएप पे भी कर सकते हैं। आप हमें किसी भी प्लेटफॉर्म में जाएंगे, ढूंढेंगे तो हम इजीली आपको मिल जाएंगे। अरमा स्टोर लिखें तो हम सामने आ जाएंगे। तो मिलते हैं अच्छी प्रोडक्ट के साथ। दें इजाजत, अल्लाह हाफिज।